नमस्कार, आप सभी का स्वागत है लाइव टीवी समाचार में। मैं हूं आपके साथ मंजू रुधियाल। बढ़ते हैं आज की मुख्य खबरों की तरफ। कासगंज से फारुखाबाद आ रही एक गाड़ी हथियापुर के पास रात्रि 11 बजे एक बोगी में आग लग गई, जिसने देखते देखते विकराल रूप ले लिया। लोगों के प्रयास से बाकी बोगियों को जलाने से बचाया गया। किसी के घायल होने की खबर नहीं है। एक बड़ा हादसा होने से बच गया। फारुखाबाद आ रही पैसेंजर ट्रेन में भीषण आग लग गई, जिससे रेलवे अधिकारियों में हड़कंप मच गया। ट्रेन को रास्ते में खड़ा कर दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया। आग से किसी प्रकार की जान हानि नहीं हुई है। दरअसल फारुखाबाद रेलवे स्टेशन पर कासगंज फारुखाबाद पैसेंजर के आने का समय लगभग रात के 10:30 बजे है। बीती रात पैसेंजर लगभग 15 मिनट जब हथियापुर रेलवे क्रॉसिंग के निकट गेट 158 के पास पहुंची तो उसमें भीषण आग की लपटें निकलने लगी। जिसने भी ट्रेन को देखा उसके रोंगटे खड़े हो गए। चालक ने ट्रेन खड़ी कर अधिकारियों को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार मीणा व रेलवे अधिकारी मौके पर आ गए। 2 दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया। गनीमत रही कि ट्रेन की जिस बोगी में आग लगी थी उसमें कोई भी सवारी नहीं थी। आग पर काबू पाने के बाद जले हुए डिब्बे को फारुखाबाद लाया गया। ब्यूरो रिपोर्ट। कुछ आइडिया नहीं है। शमशाबाद से गाड़ी अखिलेश, हाँ दूसरा एक ही वहाँ नहीं है। नहीं। अरे बस एक ही है, उसमें नहीं है। अरे दूसरा मंगाओ ना। अरे यार उसमें नहीं है, बस एक ही है। पीछे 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 पिछले टूट गया क्या? क्या यार, वो सब दोनों टूट चुके हैं यार। डिलीवर कर रहे हैं। दोबारा गाड़ी